इंग्लैंड की क्रिकेट टीम पाकिस्तान के दौरे पर आने वाली ही दिसंबर में पाकिस्तान और इंग्लैंड के टेस्ट मैचेस होंगे जो पाकिस्तान में खेले जाएंगे। इंग्लैंड को ये तशवीश थी कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च की वजह से ये मैचेस मुतासिर ना हो पाए, जिस पर रमीज राजा बरतानवी हाई कमिश्नर ने इमरान खान से मुलाकात की है। रावलपिंडी में एहतजाज के बाइस दौरा इंग्लैंड टीम मुतासिर नहीं होगा। इमरान खान ने बरतानवी हाई कमिश्नर और चेयरमैन PCB को यकीन दहानी करा दी है। वीडियो मंजर आम पर आ गई है जो आप देख सकते हैं।